हुण जिहड़े शायर नूं मैं तुहाडी खिदमत विच लै के आ रहा वा ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਾਤੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਨੇ। ਉਹ ਨਾ ਸਿਰਫ ਹੈ ਕਿ ਅੱਛਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬਲਕਿ ਗੋਡ ਹੈਜ਼ ਬਲੈਸਡ ਹਿਮ ਵਿਦ ਅ ਵੈਰੀ ਨਾਈਸ ਵੋਇਸ ਆਲਸੋ। ਸੋ ਤਰੰਨਮ ਦੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ ਔਰ ਬੜਾ ਲੁਤਫ ਆਉਂਦਾ। ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ਼ਕ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਔਰ ਆਪਣੀ ਧਰਤੀ ਮਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਉਹਦੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਆਪਣੇ ਕਲਚਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਲਿਖਦੇ ਨੇ। ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਔਰ ਬੜੀ ਸ਼ਿੱਦਤ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤ ਭੋਲਾ ਸਿੰਘ ਚੌਹਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਿਹਾ ਵਾਂ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਸ਼ੇਅਰ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ ਵਾ। ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹਮ ਕਦਮ ਤੁਰੇ ਹੋ ਕਿੰਜ ਬੁਲਾਵਾਂ ਰਾਹਾਂ ਨੂੰ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹਮ ਕਦਮ ਤੁਰੇ ਹੋ ਕਿੰਜ ਬੁਲਾਵਾਂ ਰਾਹਾਂ ਨੂੰ, ਸੀਨੇ ਅੰਦਰ ਸਾਹਾਂ ਵਾਂਗੂ ਵਸਦੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਥਾਵਾਂ ਨੂੰ। ਸੋ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕਿਹੜੇ ਪਿਆਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਮ ਦਰਮਿਆਨ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਦੋਵਾਂ ਦੇ। ਸੋ ਮੈਂ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰਨਾ ਵਾ ਭੋਲਾ ਸਿੰਘ ਚੌਹਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕਿ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਪਲੀਜ਼ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਕਲਾਮ ਸਾਂਝਾ ਕਰੋ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਰਬ ਅਕਾਲ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਸੁਸਾਇਟੀ ਦਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇੰਨਾ ਵਧੀਆ ਗੁਲਦਸਤਾ ਆਪ ਸਭ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਿਆ ਹੈ। ਸੋ ਮੈਂ ਬਹੁਤਾ ਸਮਾਂ ਨਾ ਲੈਂਦਾ ਹੋਇਆ, ਭੂਮਿਕਾ ਨਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੋਇਆ, ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੀ ਨਜ਼ਮ ਹੈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਕਰਦਾ। ਮਿਰਗ ਧਰਤ ਜਿਉਂ ਛਾਣ ਦਾ ਖਾਤਰ ਕਸਤੂਰੀ, ਮਿਰਗ ਧਰਤ ਜਿਉਂ ਛਾਣ ਦਾ ਖਾਤਰ ਕਸਤੂਰੀ, ਆਪ ਪਰਦੇਸੀ ਰੋਟੀ ਲਈ ਕਰੀਏ ਮਜ਼ਦੂਰੀ, ਕੱਚੇ ਕੋਠੇ ਉੱਤੇ ਚੁਗਦੇ ਸੋਹਣੇ ਮੋਹਰਾਂ ਨੂੰ, ਕੱਚੇ ਕੋਠੇ ਉੱਤੇ ਚੁਗਦੇ ਸੋਹਣੇ ਮੋਹਰਾਂ ਨੂੰ, ਕੱਢ ਸਕੇ ਨਾ ਜ਼ਿਹਨ ਚੋਂ ਦੇਸਾਂ ਦੀ ਦੂਰੀ, ਕੱਢ ਸਕੇ ਨਾ ਜ਼ਿਹਨ ਚੋਂ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੀ ਦੂਰੀ, ਫਸਲਾਂ ਖੇਤੀ ਫੁੱਲੀਆਂ ਤੇ ਕੋਇਲਾਂ ਗਾਵਣ, ਫਸਲਾਂ ਖੇਤੀ ਫੁੱਲੀਆਂ ਤੇ ਕੋਇਲਾਂ ਗਾਵਣ, ਵੇਖਣ ਸੁਣਨ ਹੰਡਾਉਣ ਨੂੰ ਮਨ ਉੱਠੇ ਲੂਰੀ, ਵੇਖਣ ਸੁਣਨ ਹੰਡਾਉਣ ਨੂੰ ਮਨ ਉੱਠੇ ਲੂਰੀ, ਗਲੀਆਂ ਚੇਤੇ ਆਉਂਦੀਆਂ ਜਿੱਥੇ ਖੇਡੇ ਮੌਲੇ, ਗਲੀਆਂ ਚੇਤੇ ਆਉਂਦੀਆਂ ਜਿੱਥੇ ਖੇਡੇ ਮੌਲੇ, ਜਿੱਥੋਂ ਖਾਧੀ ਪੂਆ ਦੇ ਹੱਥੋਂ ਲੈ ਚੂਰੀ, ਜਿੱਥੋਂ ਖਾਧੀ ਪੂਆ ਦੇ ਹੱਥੋਂ ਲੈ ਚੂਰੀ, ਸ਼ੇਰ ਇੱਥੇ ਸੌਂ ਕੇ ਬੰਨੀਏ ਸੁਪਨੇ ਵਿੱਚ ਉੱਥੇ, ਇੱਥੇ ਸੌਂ ਕੇ ਬੰਨੀਏ ਸੁਪਨੇ ਵਿੱਚ ਉੱਥੇ, ਪੰਜ ਕਲਿਆਣੀ ਤੋਕੜ ਕਾਲੀ ਬੱਲੀ ਬੂਰੀ, ਪੰਜ ਕਲਿਆਣੀ ਤੋਕੜ ਕਾਲੀ ਬੱਲੀ ਬੂਰੀ, ਭਾਵੇਂ ਦੇਸੋਂ ਮੁੜਨ ਨੂੰ ਤਾਂ ਜੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਭਾਵੇਂ ਦੇਸ਼ੋਂ ਮੁੜਨ ਨੂੰ ਤਾਂ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਪਰ ਕਿਸ਼ਤਾਂ ਬਿੱਲ ਤੇ ਨੌਕਰੀ ਪਏ ਵੱਟਣ ਘੂਰੀ, ਕਿਸ਼ਤਾਂ ਬਿੱਲ ਤੇ ਨੌਕਰੀ ਪਏ ਵੱਟਣ ਘੂਰੀ। ਗੌਰ ਕਰਨਾ, ਆਪ ਸਫਾਈਆਂ ਕਰੀਏ ਨਸਲੀ ਮੇਣੇ ਜਰੀਏ, ਆਪ ਸਫਾਈਆਂ ਕਰੀਏ ਨਸਲੀ ਮੇਣੇ ਜਰੀਏ, ਭਾਰਤ ਜਾ ਕੇ ਰੱਖੀਏ ਪੰਗੀ ਤੋਂ ਦੂਰੀ, ਮੁਲਕੀ ਜਾ ਕੇ ਰੱਖੀਏ ਪੰਗੀ ਤੋਂ ਦੂਰੀ। ਆਖਰੀ ਬੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਵਰਤਮਾਨ ਵਿੱਚ ਜਿਉਣ ਦੀ ਆਦਤ ਨਾ ਪਾਈ, ਤੈਂ ਵਰਤਮਾਨ ਵਿੱਚ ਜਿਉਣ ਦੀ ਆਦਤ ਨਾ ਪਾਈ, ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ ਨੂੰ ਭੁੱਲਿਆ ਕਿਉਂ ਜਾਣੇ ਝੂਰੀ,
गुजर गए नू भोलिया क्यों जाने चूरी। माजी में क्यों जिंदा रहते हैं। सो गल पंजाबी दी हो रही है। सो हरेक शख्स नू आपो अपनी जबान ते माण हुंदा। बेशक ते बीइंग पंजाबी मैनू भी अपनी मां बोली ते मां ते माण है। सो एदे संबंध विच इक गीत आ। हर पंजाबी दे जो बोली खून च बगदी है, हर पंजाबी दे जो बोली खून च बगदी है, नवी पौध नू क्यों नीवे दर्जे दी लगदी है, राणी मां नू छड के क्यों पूरों पख गोली दा, जिन्ना करिए थोड़ा माण पंजाबी बोली दा, जिन्ना करिए थोड़ा माण पंजाबी बोली दा, के बोल तो तले आपा, बोल तो तले बोलने आपा मां तो सिख दे सी, पैंती अखर शौक नाल फट्टी ते लिख दे सी, शाना मती बोली नू नहीं कट्टे रोली दा, जिन्ना करिए थोड़ा माण पंजाबी बोली दा, गुरुआ संत फकीरां दी ते लोक चहेती सी, सरल सुखैन समुची बाणी शहद लपेटी सी, रब बराबर रुतबा लोको, रब बराबर रुतबा लोचो ऐसी बोली दा, जिन्ना करिए थोड़ा माण पंजाबी बोली दा, कि होर पछावा नू जद आपां लिखदे पढ़दे हां, मां बोली दे अंदर मनो उलथा करदे हां, इस बोली विच इस जुबान विच दुख सुख अपना बेहतर फोली दा, जिन्ना करिए थोड़ा माण पंजाबी बोली दा, के मां बोली नू हर दम रखना याद पंजाबी ने, हर खेतर विच तां ही रहना शाद पंजाबी ने, हर खेतर विच तां ही रहना शाद पंजाबी ने, फब्बू हिस्सा बनके दुनिया महा रंगोली दा, फब्बू हिस्सा बनके दुनिया महा रंगोली दा, जिन्ना करिए थोड़ा माण पंजाबी बोली दा। आखरी बंद है कि बनो समय दे हाणी सिखो कुल जुबाना नू, पर मां बोली बिन कह नहीं सकदे दिली बयाना नू, भाषा मन दा रिश्ता भोले दामन चोली दा, जिन्ना करिए थोड़ा माण पंजाबी बोली दा। आखरी दोबारा कहना दा, बहुत बढ़िया मुकरर कर जी। बड़ो समय दे हाणी सिखो कुल जुबाना नू, पर मां बोली मैन कह नहीं सकदे दिली बयाना नू, भाषा मन दा रिश्ता भोले दामन चोली दा, जिन्ना करिए थोड़ा माण पंजाबी बोली दा। सो जिहड़ा शेर तुसी पहला सुनाया सीगा उस नू पूरा कर दिंदा अगे। जिन्ना ते हम कदम तुरे हो किंज पुलावा रावानू, जिन्ना ते हम कदम तुरे हो किंज पुलावा रावानू, सीने अंदर साहा वांगू वसियां होईयां थावानू, याद भी कर दे बिछड़े साथी जद पुछण ता आखां, जद पुछण ता आखां, धूड़ समय दी टक ना सकदी दिल ते खुणिया नावां नू,
धूड़ समे दी टक ना सकदे दिल ते खुणिया नावानू आउण मेरे दी खबर ना देंदे ए ढिड दे मारे बोलन ढिड दे मारे बोलन आउण मेरे दी खबर ना देंदे ढिड दे मारे बोलन ढिड दे मारे बोलन एवें कुट ना चूरी पाई तू हुण चातर कावां एवें कुट ना चूरी पावी तू हुण चातर कावां शेर के धुप्पां दी तैं औद हंडाई हैक करी लिए रुते हैक करी लिए रुते धुप्पां दी तैं औद हंडाई हैक करी लिए रुते हैक करी लिए रुते हाड़ तेरे भी रहे तरस दे तितर खंबी छावां हाड़ तेरे भी रहे तरस दे तितर खंबी छावां आखरी बंदा जी ना शोर करो ते चुप रवो ए करी गुजारिश भोले करी गुजारिश भोले सीने अंदर सहकदियां सीने अंदर सहकदियां अणलिखियां कवितावां सीने अंदर सहकदियां सीने अंदर सुलगदियां अणलिखियां कवितावां नूं सुपने दे विच मोए सुपने हुबकी रोवल हुबकी रोवल प्यों दिंदे ने दिल भोले दा गल विच पा के वावां नूं प्यों दिंदे ने दिल भोले दा गल विच पा के वावां नूं जी धन्नवाद सो आखरी जिहड़ी नज़म है ओह तुहाडे नाल मैं सांझी करदा हुण मैं गा काफी लै मेरे ख्याल इक वैसे बोल के जिस तरह तुसीं पसंद करो असल जिहड़ा मैनूं बोल के कहना नहीं आउंदा मैं फिर गा के गा जरूर मैं सोच वैसे बोलोगे क्यों मत्था टेक कसाता सरदन मंदर दा मत्था टेक कसाता सरदन मंदर दा परबूहा बंद अजे भी तेरे अंदर दा परबूहा बंद अजे भी तेरे अंदर दा पढ़ पढ़ इलम किताबा मत्था रोशन है पढ़ पढ़ इलम किताबा मत्था रोशन है हाले कायम हनेरा मन दी कंदर दा हाले कायम हनेरा मन दी कंदर दा अदल राज दा नाजल होया फकर ते अदल राज दा नाजल होया फकर ते के पागल वर्गा होया हाल कलंदर दा पागल वर्गा होया हाल कलंदर दा गोरख दी अजमत नू शकी करदा है गोरख दी अजमत नू शकी करदा है पैर कहाड़े वाला हाल मछंदर दा क्या कहने जी पैर कहाड़े वाला हाल मछंदर दा आखरी बंद है कि कौड़ापन ता भोले जाहर हो जाना है कौड़ापन ता भोले जाहर हो जाना है कि करे करेला चाहे वेस चुकंदर दा करे करेला चाहे वेस चुकंदर दा धन्यवाद बहुत बहुत शुक्रिया खवातीन हज़रात आपने देखा हमारे भोला सिंह चौहान साहब
कितना खूबसूरत पढ़ते हैं, कितनी खूबसूरत आवाज़ है, और अल्लाह का इन पर बड़ा करम है। ये बड़ा तरन्नुम में इनका इनको सुनने का बड़ा लुत्फ़ आता है, और ये देश प्यार, अपनी मिट्टी, अपनी धरती के साथ इश्क रखते हैं, और उसका उसका मुजाहरा आपने देख ही लिया कि ये अपने देश के बारे में, अपने बीते वक्तों के बारे में। और मैं ईमानदारी की बात करूँ, इनकी नज़म सुनते हुए मैं खुद अपने माजी में चला गया था थोड़ी देर के लिए। सो चौहान साहब का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करूँगा फॉर दिस फ्री ट्रिप, जो कि हमने यकीनन सब ने बहुत इन्जॉय किया।